हेलो फ्रेंड्स। मैं हूँ ऑडियंस। फ्रेंड्स, आज आज क्या कि कल के डेट में इवन 2 दिन और हम पीछे अगर जाएं तो जम्मू एंड कश्मीर लेजिस्लेटिव असेंबली जहाँ पे कानून बनता है उसमें मिस्टर अभी जो नए चीफ मिनिस्टर साहब आए हैं उन्होंने रेजोल्यूशन पास किया टू गेट बैक द आर्टिकल 370 as well as 35A. I don't see any logic excluding the political purposes. अगर आप इसको देखें, ओवरऑल एनालिसिस करें, you would be shocked how these political institutions in India exploiting the emotions, people's wish and will. They are exploiting it for their political purposes. Yes, these are the political matter. 370 होगा या नहीं होगा, 35A और जम्मू एंड कश्मीर का लीगल स्टेटस, affiliation of Pakistan, religious angles, POK, occupied regions, ये सारे जितने भी हैं, yes, this is a political matter. तो वो राजनीति होनी भी चाहिए, but a cheap, political purposes, only playing with the sentiment of the people, not actually getting anything solid to get the vote, to get elected. For, in my point of view, yes, it is a political matter, but there should be some kind of principle-based approach, a solid principle-based approach to which you can get really anything, you know, substantial. But cheap politics to get elected, get the people's vote by playing with their sentiment, and when you know, got elected, you are sitting in your chair and enjoying the, uh, office benefits of their office. You need to have, when you are in the office, got elected, you must have to focus on developmental aspect of the people. You have to concentrate on developmental aspect only. 370 is gone now, everybody knows that. It is not going to come back. Everybody knows this very much clear. Prime Minister even many times said that this is not going to happen. And BJP or any government, even though Congress could not, you know, uh, draw in the back because of the whole sentiment of the Indian citizens. Indian citizen means the Indian citizen. Entire nation is associated with Jammu and Kashmir issue. So no nations, no political party has will, or even they don't have courage to go for such a, because their
uh, you know, political career would be, you know, uh, evangelist completely. They know that very well. This is not going to happen. But if any party in their societal mode, then they can go for that. But even German Congress and BJP stripped it. But Congress is not going to, you know, reimpose Article 370 or etc. etc. Even though you know pin down of the Pakistan-India relationship on Article 370, the main cause is this: both nations wanted to, completely cut off all the relationship, including trade, which is hurting the Pakistan economy. India too is being hurted by such kind of disengagement. So definitely, what would be the future of this region? That is another question. But yes, when it comes to Article 370 or 35A, this is not going to. Everybody knows that the peoples have accepted it. Jammu and Kashmir people are very nice people. I have met many people. They do understand very much. They are very much mature. अभी हमारे यहाँ प्रयाग में मेला वगैरह लगा हुआ है, तो यहाँ पर जम्मू कश्मीर के काफी लोग आए। हमारे असम और मेघालय, मणिपुर, वहाँ से भी लोग यहाँ पे अपने स्टॉल नहीं लगाने के लिए, सेलिंग करने के लिए आए। तो मैंने उनसे मिला, उनसे हाथ मिलाया, उनकी हाल-चाल पूछा, उनके साथ बैठा, बातचीत किया और मैंने उसको जज किया कि ये क्या है ना? तो मैंने उनको जानने की कोशिश की, पूरा कॉर्डियल रिलेशन रखा, उनके साथ प्रॉपर एंगेजमेंट किया और देखा कि दे आर द वेरी नाइस पीपल। They have vision for a nation. They don't want to get cut off from nation. They are the nationalist people. Somebody saying that this is a Muslim, this is a Hindu, for whatever the religious denominations. But when it comes to the nationalism, Indian people are very much emotional to the welfare of their nations. They are nationalists, ultra nationalist, even though we can call it. Okay, so you cannot challenge them because of you are the different religious denomination, you are not the nationalist. This cannot be challenged. Okay. और मिस्टर अब्दुल्ला साहब ने भी ये कहा कि अभी जब वहाँ पर टेररिस्ट अटैक हुआ, डे टू डे हो ही रहा है और सिक्योरिटी फोर्सेस एंगेजमेंट भी कर रही हैं, उनको न्यूट्रलाइज कर रही हैं। तो ये तो एक हमारा जब तक कि सारे जिहादी है ना खत्म नहीं हो जाएंगे और तब तक ये लार्ज सेक्शन ऑफ पीओके जो हम उस उधर रीजन है, वहाँ एक नैरेटिव बिल्ड किया गया है, एंटी इंडिया सेंटिमेंट बिल्ड किया गया है, एंटी मुस्लिम सेंटिमेंट। उनको बताया जा रहा है कि इंडियन रीजन में जो मुस्लिम्स रह रहे हैं, दे आर ऑल बीइंग सप्रेस्ड, उनका राइट्स नहीं है, मतलब उनको एक अलग तरीके से इंडोक्ट्रिनेट किया जाता है ना, उनके माइंडसेट को। तो इसीलिए लोग सुसाइडल मोड में आ जाते हैं। तो मरना, अब उनको भी पता है कि अगर मैं इंडियन टेरिटरी में जा रहा हूँ, डेफिनेटली इवन जम्मू एंड कश्मीर, तो बच के वापस जाना तो पॉसिबल है ही नहीं ना। दैट इज सोसाइटल मोड, दे नो दैट। सिक्योरिटी फोर्सेस तमाम सारी बॉर्डर गार्ड कर रही, तो आपको बच के यहाँ से वापस जाना तो इम्पॉसिबल है ना। अब गन्स, बुलेट्स, सारी चीजें लेके आ रहे हो, इवन दो उसमें कुछ सेगमेंट्स चाइनीज मैन्युफैक्चर्ड वेपन्स भी मिल रहे हैं, है ना। तो वहाँ पे जो इंडोक्ट्रिनेशन है, उस तरफ लोगों को माइंड को चेंज किया जा रहा है, बताया जा रहा है कि इधर तमाम सुर्ख लाल हो गई है,
है ना? मैंने एक दिन डॉन की न्यूज़पेपर में देखा कि वहाँ पे एक सिविल सर्वेंट था, उसने आर्टिकल लिखे हुए, तो उसमें इस तरीके से पेंट किया हुआ था, मालूम ही नहीं चल रहा था कि वो इसी धरती की बात कर रहा है ना? सुर्ख लाल हो गई है पूरी धरती, लोग मारे जा रहे हैं, 9 लाख फोर्सेस बैठाई हुई हैं, वगैरह-वगैरह। और तो और मुझे समझ में नहीं आया कि एक एथेंटिक पीपल है, सिविल सर्वेंट है, उसको अपने सिटीजन्स को इस तरीके की बातें बताना एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजी है ना? लोगों को, क्योंकि वो लेजिटिमेटाइज़ करता है, लेजिटिमाइज़ करता है उन चीज़ों को, है ना? अगर एक सिविल सर्वेंट जैसे और प्राइम मिनिस्टर जैसे लोग जब आर्टिकल लिखते हैं तो उसकी अपनी एक वैल्यू होती है ना? जर्नलिस्ट लिखता है तो उसकी अपनी ठीक है, अपनी अलग बात होती है, लेकिन जो गवर्नमेंट सर्विस में है अगर वो आर्टिकल लिखते हैं और अनवन लिखते हैं, नहीं, तो उसकी अलग अलग मीनिंग होती है। लोग उसे ट्रस्ट करते हैं कि डेफ़िनिटली हो सकता है इस तरह हो रहा हो। लेकिन अब सोशल मीडिया जब से जा रहा है ना? इन्फिल्ट्रेट कर रहा है लोगों के माइंड तक, लोगों तक पहुँच रहा है तो लोग जान रहे हैं कि सच्चाई क्या है, झूठ क्या है ना? तो इस तरह से वो खुद को एक्सपोज़ कर रहे हैं और अपनी लेजिटिमेसी खो रहे हैं, है ना? तो कोई झूठ बोल कर के कभी तक कितना दिनों तक वो शासन कर सकता है? जो सत्य है वो तो सामने आता ही है ना। तो वो भी खुद को एक्सपोज़ कर रहे हैं, अपनी लेजिटिमेसी भी उनकी चैलेंज हो रही है, इंटीग्रिटी चैलेंज हो रही है। तो ये भी सारी बातें हैं और जम्मू एंड कश्मीर में डेवलपमेंट प्रॉस्पेक्ट काफ़ी अच्छा है। यूनिवर्सिटीज़, अब तो ब्रिजेज़ भी दुनिया का हाईएस्ट ब्रिज बन गया नहीं, कनेक्टिविटी चेनाब रिवर पर, रेलवे लिंकेजेस है, रोड ट्रक कनेक्टिविटी है, ट्रेन भी वहाँ फ्लोट कर रही है ना? फ्लोट आई मीन स्टार्टिंग रनिंग देयर। फ्लोट मीन्स ना ही तो पानी के ऊपर तैर रही है, ऐसा नहीं समझिएगा। थोड़ी सी अंग्रेजी हमारी वीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं, हमें समझना है सारी बातों को कि लोगों के सेंटिमेंट के साथ ना खेला जाए और पीपल नाउ आर वेरी मच अवेयर, एवरीथिंग दे नो दैट व्हाट इज़ राइट, व्हाट इज़ रॉन्ग, हू इज़ प्लेइंग विद देम, फॉर व्हाट पर्पस। तो ये सारी चीज़ें हैं, बताने की ज़रूरत नहीं है। तो ये मैंने अभी चीज़ें सुना तो प्राइम मिनिस्टर साहब भी इस पे अपना स्पीच उन्होंने, आजकल इलेक्शन चल रहा है ना महाराष्ट्र और झारखंड का, झारखंड, हाँ, झारखंड। तो ये सारी चीज़ें सामने आ रही हैं कि हम होने नहीं देंगे, हम करने नहीं देंगे, कांग्रेस डिवाइड करने की कोशिश कर रही है। वो तो ठीक है। लेकिन बढ़िया है, क्या होता है ये देखने की बात है। लेकिन टेररिस्ट अटैक जो है जम्मू एंड कश्मीर में, ये बहुत सीरियस मैटर है और अभी कुछ दिनों से बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। तो ये भी एक बहुत गंभीर सूरत हाल है। मिर्ज़ा गालिब साहब कहते हैं कि बस दुश्वार है हर काम का आशा होना, आदमी को भी मैसर नहीं इंसान। तो ये भी एक इम्पोर्टेंट चीज़ है कि ह्यूमन में लव, कंपैशन, कोऑर्डिनेशन, टॉलरेंस, हम एक दूसरे की हेल्प करें, कंपैशनेट होना, ये हमारा नेचर होना चाहिए। महात्मा गांधी साहब ने बताया कि अगर आपका कोई अधिकार कोई छीनता है, तो वो आप पीसफुली एंगेज कर सकते हैं। आप ये बात समझें कि हर दिन ट्रांसफॉर्मेशन होता है, हर दिन ट्रांसफॉर्मेशन होता है। आपके हर लाइफ का हर मोमेंट एक ट्रांसफॉर्मेशन है, चेंज लेके आता है।
मैं थोड़ा फिलॉसफी की तरफ जा रहा हूँ, क्योंकि अभी कुछ देर पहले आई मीन जब मैं एक्सरसाइज करके वापस आया 7:30 बजे, तो मैंने सोचा, थिंकिंग की अपने आप में। ऑटोमेटिकली ये हुआ, थिंकिंग करने की ज़रूरत नहीं थी। मैंने फ़ील किया कि इतने सालों से काफ़ी लंबे स्ट्रगल के बाद व्हाट आई गेट, इसका सिग्निफिकेंस क्या है? ये सारी जो चीज़ें मैंने की हैं, कर रहा हूँ, करना है बहुत कुछ, लेकिन इसका पर्पज़ क्या है? अगर आप कोई इंस्टीट्यूशन क्रिएट नहीं करते, ठीक है? अगर आप सिस्टम में नहीं हैं, तो फिर नहीं है, है ना? अगर हैं, तो हैं। लेकिन अगर आप जिस तरह डॉक्टर कलाम साहब ने किया, ट्रांसफॉर्मेशन किया, अम्बेडकर साहब ने ट्रांसफॉर्मेशन सोशल सोशल ट्रांसफॉर्मेशन किया, डॉक्टर साराभाई ने इस इंस्टीट्यूशन क्रिएट किए, होमी जहांगीर भाभा साहब ने नई इंस्टीट्यूशन क्रिएट किया। उन्होंने विजन रखा, दे हैड द विजन एंड दे सीडेड इट। ओके, सो वो आज भी जिंदा है, दे विल रिमेन फॉरएवर। सो द पर्पस ऑफ लाइफ इज जस्ट लाइक रतन टाटा जी, अगर आप देखें, दे ब्रॉट समथिंग फॉर द नेशन। जीवन जीने के पीछे कोई रीजन होता है। और आई केम टू द कंक्लूजन, आजकल लोग यूट्यूब पर वीडियो बना रहे हैं, मूवी वगैरह देखते हैं, मूवी में बहुत सारे स्टूपिड डायलॉग्स लोग मारते हैं कि मुझे हिस्ट्री से क्या लेना देना, मुझे अपने जीवन से मतलब है, वगैरह वगैरह। बहुत अपने जीवन को एक्सप्लोर करते करते इतना आगे बढ़ जाते हैं कि जिंदगी के डेफिनेशन से आगे बढ़ जाते हैं, है ना? मुझे किसी से क्या मतलब है, ये सारे जो वर्ड्स है ना, ये टोटली स्टूपिड वर्ड है। दे डोंट नो व्हाट दे आर सेइंग। जिन लोगों की हिस्ट्री नहीं होती, जिन लोगों की हिस्ट्री नहीं होती ना, उनका कोई रूट नहीं होता, उनका जीवन जीना न जीना नहीं, सब बेकार होता है, क्योंकि हर कोई अपनी हिस्ट्री छोड़ के जाता है। हर आदमी अपनी हिस्ट्री, अपनी लेगेसी छोड़ के जाता है अपने पीछे। और जिनके पास कुछ नहीं होता, मतलब वो अपने जिंदगी में बड़ी रंगलियां मचाए रहते हैं, उनका हिस्ट्री से वो खुद भी पीछे नहीं देखते, क्योंकि इतना उन्होंने बहुत कुछ इतिहास कर रखा होता है ना? कि वो जो जीते हैं प्रेजेंट मोमेंट को ही अपना जीवन मानते हैं। लेकिन जीवन होने के पीछे, क्योंकि ह्यूमैनिटी एक हिस्ट्री से कनेक्टेड है ना? नेशन जो है वो हिस्ट्री से कनेक्टेड होता है। हम लोग भी हिस्ट्री से कनेक्टेड होते हैं, हमारी अपनी हिस्ट्री है। अगर पीछे 10, 15, 20 साल पीछे जाना चाहे, तो उसमें से चीजें निकल करके सामने आती हैं, है ना? तो या आप इसको बिना हिस्ट्री के, अगर किसी की हिस्ट्री नहीं है, तो वो फिर कुछ नहीं है ना? उसके अपने कोई सिग्निफिकेंस नहीं है, उसके जीने न जीने, रहने न रहने से कोई फर्क नहीं पड़ता। कल टर्न ऑफ हो जाए लाइट, तो परसों बात खत्म, है ना? तो ये सारी चीजें हैं जो मूवी बनाने वाले फिलोसफर तो होते नहीं, वो प्रेजेंट टाइम में चल रहे और कॉमर्शियल चीजों को नहीं बनाते, करते धरते रहते हैं। तो उनका अपना एक आइडिया है, और उसे हमें एंटरटेनमेंट के तौर पर भी लेना चाहिए, बहुत सीरियस लेने की जरूरत नहीं है। ठीक है, तो जो फोर्थ पॉइंट है जिस पे मैं अभी बात करना चाहता हूँ, एक और 1 मिनट का काम और है कि कुछ नहीं, ठीक है, मैं जो उस आइडिया को पूरा समराइज करूंगा, ऐसे लिखूंगा उस पे, फिर मैं आपसे डिबेट करूंगा। और मैं सबसे पहले और एक और चीज ऐड करना चाहता हूँ आप सभी लोगों को। थैंक यू कि आप सभी हमसे, जो भी लोग एसोसिएटेड हैं, मेरे 200+ सब्सक्राइबर्स हो गए हैं, तो मैं इसके लिए बहुत खुश हूँ।
और आप सभी लोगों को स्पेशल थैंक यू कहता हूँ कि आप लोग हमारी बात सुनते हैं। और मे बी कि अगर मैं किसी एक सिंगल आदमी की लाइफ में भी कुछ चेंज कर सकूं तो आई वुड बी वेरी हैप्पी पर्सन। ओके, सो लेट्स सी, with together we will, stay connected with further in future as well. So thank you very much, my friends, for subscribing and share with your friends if you like it. So thank you very much for listening my point of view. So thank you.